Hello everybody, welcome to our channel anujindal.in. My name is Chetan and I am going to take your sessions on decision making for NABARD grade A examination. So aap sabhi ko pata hai that NABARD grade A notification is already out and the tentative date of the phase 1 exam of NABARD is 7th of September. Okay, so I hope sabhi ne apni preparations start kar di honge and everybody is going with full enthusiasm and full energy with their preparations. Before we start the session, a brief about myself. I have done my bachelor's and master's in commerce from Delhi University. I secured an all India rank of 3rd in UGC NET commerce exam of December 2018. Moreover, I secured 96.5 percentile in CAT examination 2016 and I have a work experience of 1.5 years with CAG as an assistant audit officer after clearing SSC CGL exam 2017. So that was a brief about myself. Now, before we begin with the session, so this is the entire live classes schedule. I think most of you would be aware that we have launched live classes for all these three important examinations, RBI, SEBI, NABARD. So for NABARD, you can look at the schedule. So for ARD syllabus, it is being covered by Suraj sir, and the timing is 7 p.m. and the days are Tuesday, Thursday and Saturday, and Wednesday is the doubt class. Okay. And it has already been started, and ESI is being taken up by Anuj sir. This has also been started. Okay, and the time is 8 p.m. Monday, Wednesday and Friday. And yes, this is our application which you can download, which will help you, prepare on the go. While you are traveling, you are in a metro or a bus, then also your preparation should not stop. Okay, so that is the utility of an application. And yes, this decision making topic, before we begin with the session, so let me tell you how I am going to cover this decision making. Okay, so decision making, basically in decision making, what types of questions are they asking? If we analyze the previous year papers, so basically they are asking theory based questions. It is not a case study type or a practical question as such. They may ask a case study type question also, but the theory base which you need to study in order to answer such practical questions also. तो वो थ्योरी बेस मैं कवर करने वाला हूँ विद द हेल्प ऑफ क्वेश्चन. सो आई विल बी टेकिंग अप 10 एमसीक्यू क्वेश्चंस. ओके, एंड इन फ्यूचर ऑल्सो फ्यूचर डिसीजन मेकिंग सेशंस जो भी मैं लूंगा फ्यूचर में ऑन डिसीजन मेकिंग, वहां पे भी मैं क्वेश्चंस के थ्रू ही कवर करूंगा सिलेबस. बिकॉज द रीजन इज दैट सिलेबस इज अ लिटिल वास्ट इन द सेंस दैट दे आर आस्किंग क्वेश्चंस फ्रॉम एनी टॉपिक रिलेटेड टू डिसीजन मेकिंग. इट कैन बी थ्योरीज ऑफ डिसीजन मेकिंग, इट कैन बी टाइप्स ऑफ डिसीजंस, it can be the biases in decisions, the traps which managers make while they are making decisions. So a lot of different topics, the techniques. So there are quantitative techniques, qualitative techniques. So kafi wide areas se question pooch rahe hain. So that is why I found covering it through questions would be more beneficial for all. Okay, so chaliye, let us start with the first question. So I'll be reading out the question, then you may give your answers in the chat box, and then I'll explain the question. And so these are not previous year questions. These questions have been created by me only. If you want to have a look at the previous year questions, then you can watch previous year analysis video which was done by Anuj sir of the last year examination. So aap dekh sakte ho to get an idea what type of questions are being asked in decision making. So broadly मैंने आपको बता दिया है कि कौन से एरिया से क्वेश्चन वो लोग पूछ रहे हैं. ठीक है, स्टार्टिंग विद द फर्स्ट क्वेश्चन, लुक द बिलो लिस्ट. तो एक लिस्ट दिया है यहाँ पे आपको. व्हाट इज द लिस्ट? साइज एंड स्ट्रक्चर ऑफ अ वर्कफोर्स, सेल्स एंड मार्केटिंग स्ट्रेटेजी, ओके, साइनिंग नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट्स, राइट, वर्क असाइनमेंट एलोकेटेड टू पर्टिकुलर ग्रुप्स एंड पीपल, एंड लार्ज परचेजेस विद इन अ प्रीवियसली अप्रूव्ड बजट. ठीक है, तो आपको इतना तो पता ही होगा कि फेज वन में बेसिकली देयर आस्किंग 10 क्वेश्चंस फ्रॉम डिसीजन मेकिंग. 10 क्वेश्चन आते हैं. ठीक है, द अबव डिसीजंस वुड कम अंडर विच ऑफ द बिलो कैटेगरी. तो ये आपको लास्ट स्टेटमेंट से पता चल रहा है कि ये जो पांच आपको डिसीजन दिए हैं, ओके, जो पांच एग्जाम्पल्स दिए हैं, दे आर बेसिकली डिसीजन. नाउ यू हैव टू आइडेंटिफाई दीज विल कम अंडर विच कैटेगरी ऑफ डिसीजन. स्ट्रेटेजिक डिसीजन, टैक्टिकल डिसीजन, ऑपरेशनल डिसीजन, प्रोग्रामड डिसीजन और नॉन प्रोग्राम डिसीजन. तो जो मोस्ट एप्रोप्रिएट कैटेगरी आपको चूज करनी होगी. देखो
a lot of these concepts of decision making, they are already being taught under management. So management is not a subject in NABARD exam, but it is a subject in SEBI and RBI. So agar aap mein se kuch log RBI aur SEBI ke liye bhi prepare kar rahe hoge, to kaafi sari cheeze jo aaj main padhaunga aapne ho sakta hai management mein bhi padha ho, because management mein se kaafi connection hai decision making ka. Okay, so basically these are the different types of decisions. Okay, there are more categories also, but ye kuch important categories hain. तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि आपको आइडेंटिफाई करना है कि जो पांच डिसीजन बताए हैं, साइज एंड स्ट्रक्चर ऑफ अ वर्कफोर्स, ओके, सेल्स एंड मार्केटिंग स्ट्रेटजी, साइनिंग नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट, वर्क असाइनमेंट, ओके, लार्ज परचेजेस विद इन अ प्रीवियसली अप्रूव्ड बजट. तो ये जो आपको एग्जाम्पल दिए हैं, वट डू यू थिंक अंडर विच कैटेगरी दे शुड बी कमिंग? ठीक है, तो आप लोग अपने आंसर साइड बाय साइड चैट बॉक्स में पोस्ट करते रहना. So the right answer for this question, देखो ध्यान से पढ़ोगे तो आंसर समझ में आ जाएगा, इवन इफ यू आर नॉट वेरी थरो विद दिस कॉन्सेप्ट. बट अगर आपको बेसिक मतलब पता है कि स्ट्रेटेजिक डिसीजन टॉप मैनेजमेंट लेती है, ओके, ऑपरेशनल डिसीजन जो होता है वो आपके सुपरवाइजर्स या लोअर लेवल मैनेजर्स लेते हैं, एंड टैक्टिकल डिसीजन आर बेसिकली टेकन बाय यू नो मिडल लेवल मैनेजमेंट और टॉप लेवल मैनेजमेंट, बिकॉज स्ट्रेटेजिक डिसीजन तो देंगे आपके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, लेकिन टॉप मैनेजमेंट मिडिल मैनेजमेंट दे कैन टेक टैक्टिकल डिसीजंस, एंड ऑपरेशनल डिसीजंस आर टेकन बाय ऑपरेशनल मैनेजर्स, एंड प्रोग्राम नॉन प्रोग्राम डिसीजंस जो है उसमें भी एक क्वेश्चन है, भी डिस्कस करेंगे. तो यहां से आप ध्यान से देखोगे, साइज एंड स्ट्रक्चर ऑफ अ वर्कफोर्स, ओके, सेल्स एंड मार्केटिंग स्ट्रेटजी, दीज आर नॉट स्ट्रेटेजिक डिसीजंस. ये कोई स्ट्रेटेजिक डिसीजंस नहीं है, बिकॉज स्ट्रेटेजिक डिसीजन वो होते हैं कि आपको कोई यू नो नई फैक्ट्री ओपन करनी हो, फॉर एग्जाम्पल आपको डाइवर्सिफाई करना हो, यू वांट टू एंटर इनटू अ न्यू लाइन ऑफ बिजनेस, दोज जनरली कम अंडर स्ट्रेटेजिक. सो दीज विल कम अंडर टैक्टिकल डिसीजंस, व्हिच इज ऑप्शन बी. तो ऑप्शन बी टैक्टिकल डिसीजंस इज द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. एंड लेट मी एक्सप्लेन और लेट मी ट्राई टू डिफरेंशिएट, ओके, बिटवीन दीज थ्री डिसीजंस, स्ट्रेटेजिक, टैक्टिकल एंड ऑपरेशनल. ठीक है, तो ये तीन डिसीजंस हैं, इनके बीच का डिफरेंस आप यहां से देख सकते हो फ्रॉम द एग्जांपल्स व्हिच आई हैव गिवन. ओके, व्हाट आर द एग्जांपल्स व्हिच आई हैव गिवन? फॉर स्ट्रेटेजिक डिसीजन, शुड वी मर्ज विद अनदर कंपनी, शुड वी परस्यू अ न्यू प्रोडक्ट लाइन, मतलब क्या हम डाइवर्सिफाई करें, ओके, शुड वी डाउनसाइज आवर ऑर्गेनाइजेशन. दीज आर बिग मेजर डिसीजन, पॉलिसी टाइप ऑफ डिसीजन, नॉट इवन पॉलिसी, दीज आर स्ट्रेटेजिक डिसीजन विच आर टेकन अप बाय बोर्ड और बाय द टॉप मैनेजमेंट. ओके, देन देयर आर टैक्टिकल डिसीजंस, लाइक व्हाट शुड वी डू टू हेल्प फैसिलिटेट एम्प्लॉइज फ्रॉम द टू कंपनीज. नाउ इफ दिस इज द स्ट्रेटेजिक डिसीजन कि क्या हमें मर्ज करना चाहिए कि नहीं चाहिए, ठीक है, तो टैक्टिकल डिसीजन क्या होगा विच इज कनेक्टेड विद दिस? व्हाट शुड वी डू टू हेल्प फैसिलिटेट एम्प्लॉइज फ्रॉम द टू कंपनीज वर्क टूगेदर, कि दोनों कंपनीज के अगर दोनों कंपनीज मर्ज हो जाती हैं तो हमें क्या करना चाहिए कि वो दोनों एक साथ मिलकर काम करें. तो ये हो गया आपका टैक्टिकल डिसीजन. एंड इफ आई टॉक अबाउट ऑपरेशनल डिसीजन कनेक्टेड विद दिस ओनली, हाउ ऑफन शुड आई कम्युनिकेट विद माय न्यू कोवर्कर? तो एज अ वर्कर इन कंपनी ए, इफ कंपनी ए एंड कंपनी बी आर गेटिंग मर्ज्ड, तो कंपनी ए का जो वर्कर है उसके लिए ऑपरेशनल डिसीजन क्या हुआ, हाउ ऑफन शुड आई कम्युनिकेट विद माय न्यू कोवर्कर. तो इस तरीके से एग्जाम्पल दिया है, इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ओके, ऑन टेलीग्राम. तो पीडीएफ को पढ़ लेना, ये मैंने एग्जाम्पल्स दिए हैं आपके फॉर योर सेल्फ स्टडी. ओके, मूविंग ऑन टू सेकेंड क्वेश्चन. यस, अ स्मॉल केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन, छोटा सा केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है. सो द क्वेश्चन सेज, दीपक अ सेल्स मैनेजर हैज बीन वेरी बिजी विद वर्क एंड नोटिस्ड हिज स्मार्टफोन इज ब्रेकिंग डाउन. He likes his old phone but needs to get one that has faster network abilities. ठीक है, उसका फोन खराब हो गया है, now he is looking for a new phone, a better phone with better network abilities. Okay, it should not be more than 20,000 rupees, that is his budget. Okay, and has international roaming capabilities and is water resistant if possible. तो ये कुछ उसके क्राइटेरिया हैं before he purchases something, मतलब for a phone, for a mobile phone, these are the important factors which will influence his decision. Okay, he thinks maybe the latest ting tong phone would work, but then he realizes the most important criteria are water resistance and international roaming. So these are the more important criteria for him.
afterwards he changes his mind. After visiting 5 stores and spending countless hours online researching. Now this is the important statement here which will give you the answer. After visiting 5 stores and spending countless hours online researching the various phones, he evaluates, again some keywords, he evaluates his options, okay, and decides to go with the Zord Create T4S. This is some mobile phone model name. He buys the phone and sets out to find his latest movie location. Usne finally phone buy kar liya. What decision model did Deepak use to pick the new phone? So, kaun sa model use kiya hai? So, there are various models of decision making. Kaafi sare models hain. Like, kuch examples yahan pe diye hain. Bounded rationality model, intuitive decision making model, rational decision making model, creative model, aur Vroom Yeton decision making model. See, these are some of the models. Now, इन दिस क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़ोगे आप लोग तो आपको इसका आंसर मिल जाएगा. क्वेश्चन इज नॉट वेरी डिफिकल्ट. ठीक है, तो लास्ट ईयर भी डिसीजन मेकिंग के क्वेश्चन आए थे, दे वर नॉट वेरी डिफिकल्ट. मतलब इवन सम क्वेश्चन यू कुड डू विद योर कॉमन सेंस. ठीक है, तो बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन तो नहीं पूछते हैं, बट अगेन इट इज बेटर टू प्रिपेयर. ऐसा नहीं है कि इसको बिना प्रिपेयर करे चले जाए. थोड़ा मतलब वी शुड बी प्रिपेयर्ड ऑन आर एंड, बिकॉज वी नेवर नो दैट दे मे आस्क डिफिकल्ट क्वेश्चन दिस टाइम. हमें नहीं पता. ठीक है, तो वी हैव टू बी वेरी थरो, वेरी क्लियर with all the important concepts related to decision making. ठीक है, तो यहाँ पे आपको कुछ options दिए, मतलब कुछ hints दिए हैं, कुछ clues दिए हैं, that he visited many stores, he spent countless hours researching the various phones, then he evaluated his options, he had various options, he evaluated and then finally took a decision to buy this Zord Create T4S. So this is an example of rational decision making model. This will come under rational because he is evaluating his options. First of all, he decides the criteria and then he's evaluating the options. So option C, rational decision making, is the right answer. And this is the entire model. See, in different sources, you will get different number of steps. मैंने यहाँ पे आपको show करे हैं 8 steps in a rational decision making model. In some places, you may find 6 steps, you may find 7, you may find 5. तो वो difference है. But the important thing is that you understand the concept. What is rational decision making model? So first of all, you identify the problem. सबसे पहला काम होगा identification of problem. Okay. After that, you establish the decision criteria. Like in this phone example, he mentioned certain criteria, the network ability. So अगर आप phone खरीदने जाते हो, for example, तो आप कुछ factors दिमाग में रखते हो. Camera, okay, battery backup, then other consideration could be screen size, okay? तो इस तरीके से आपके कुछ criteria होते हैं. तो after you decide the criteria, you weigh those criteria. आप देखो, ऐसा हो सकता है मोबाइल फोन खरीदने गए हो, आपके दिमाग में 5 criteria हैं, तो you give equal weightage. आपको लगता है सभी criteria के लिए मेरे लिए equal weightage है, 20-20% for each of the 5 criteria. It may happen like this, but it may also happen that some criteria is more important for you and the other criteria is less important for you. तो उस हिसाब से आपको weights देने पड़ते हैं. After that, you generate the alternatives based on the criteria. जो भी alternatives उस criteria को fulfill करेंगे, वो सारे के सारे alternatives आप list down कर लोगे. अब उन सभी criteria को आप evaluate करोगे and you will choose the best alternative as per your criteria. Then after that, you implement the decision. So in this case, you will buy the phone. And finally, you will evaluate the decision. मतलब जो मैंने decision लिया, after using your phone, जो आपने phone खरीदा, आप use करोगे कुछ time, आपको पता चल जाएगा आपका decision सही था कि नहीं था. अगर आपका decision सही नहीं था, तो वो वाला model, वो वाला phone, आप future में नहीं खरीदोगे, obviously. So this is how a decision is taken under rational decision making model. Moving on to next question, question third. Dash is both the ability to generate a large number of ideas or responses and the ability to deliberately generate alternatives even when you are satisfied with your current ideas. ठीक है, ज्यादा से ज्यादा ideas को generate करना, इसको brainstorming भी बोलते हैं, आपको पता ही होगा. An individual who has high dash in creative thinking has the ability to think of many diverse ideas. डाइवर्जेंट थिंकिंग की बेसिकली बात हो रही है यहाँ पे. ठीक है, तो डाइवर्जेंट थिंकिंग के 4 कॉम्पोनेंट होते हैं. यहाँ पे आपसे एक कॉम्पोनेंट के बारे में पूछ रहे हैं. तो बोथ ऑफ द ब्लैंक्स विल बी फिल्ड बाय द सेम वर्ड. तो आपको आइडेंटिफाई करना है विच इज दैट वर्ड.
इनोवेशन, इंट्यूशन, ओरिजिनैलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी एंड फ्लुएंसी. तो बेसिकली ये क्रिएटिव थिंकिंग प्रोसेस से क्वेश्चन है. क्रिएटिव थिंकिंग जो होती है वहां से क्वेश्चन है. क्रिएटिव थिंकिंग में डायवर्जेंट और कन्वर्जेंट दो टाइप्स की होती हैं. तो वहीं से क्वेश्चन पूछा गया है कि डैश इज द एबिलिटी टू जनरेट अ लार्ज नंबर ऑफ आइडियाज. तो ब्रेनस्टॉर्मिंग बेसिकली उसकी बात कर रहे हैं. एंड द ऑप्शंस गिवन टू यू आर इज इट इनोवेशन, इंट्यूशन, ओरिजिनैलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी और फ्लुएंसी. सो द करेक्ट आंसर, आई होप यू पीपल आर पोस्टिंग योर आंसर इन द चैट बॉक्स. सो द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज फ्लुएंसी, विच इज ऑप्शन नंबर ई. फ्लुएंसी बोलते हैं एबिलिटी टू जनरेट एज मेनी आइडियाज एज पॉसिबल. ठीक है, तो फ्लुएंसी बोलते हैं. सो दीज आर द फोर इंपॉर्टेंट फैक्टर्स ऑफ डायवर्जेंट थिंकिंग. फ्लुएंसी मीन्स थिंकिंग एंड लिस्टिंग मेनी आइडियाज. देन फ्लेक्सिबिलिटी मीन्स थिंकिंग फ्रॉम डिफरेंट परस्पेक्टिव्स. मतलब आप डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज लेके आ रहे हो. मतलब फॉर अ पर्टिकुलर प्रॉब्लम यू आर कमिंग अप विद डिफरेंट सॉल्यूशंस जो काफी डिफरेंट है एक दूसरे से. दैट इज फ्लेक्सिबिलिटी. देन ओरिजिनैलिटी मींस कमिंग अप विद यूनिक आइडियाज. आपका आइडिया ऐसा है जो यूनिक है, जिसके बारे में पहले किसी ने कोई बात ही नहीं करी हो. इट इज समथिंग विच हैज नॉट यू नो बीन डिस्कस्ड अर्लियर, विच हैज नॉट कम इन टू एनी अदर पर्सन माइंड बिफोर. दैट इज कॉल्ड यूनिक आइडिया. देन इलेबोरेशन मीन्स बिल्डिंग अपॉन एन एग्जिस्टिंग आइडिया. मतलब जो आइडिया है उस पे और बिल्डअप कर रहे हो, उसमें और डिटेल्स एड कर रहे हो. सो दिस इज द फोर, दीज आर द फोर इंपॉर्टेंट फैक्टर्स ऑफ डायवर्जेंट थिंकिंग. मूविंग ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन फोर. व्हेन मेकिंग अ परचेज कस्टमर्स फाइंड इट इजियर टू लेट गो ऑफ अ डिस्काउंट एज अपोज टू एक्सेप्टिंग अ सरचार्ज. ध्यान से पढ़ना, ठीक है. व्हेन मेकिंग अ परचेज Customers find it easier to let go of a discount as opposed to accepting a surcharge, okay? Even though they both might cost the person the same amount of money, okay? Similarly, customers tend to prefer a statement such as 80% fat-free frozen yogurt as opposed to 20% fat frozen yogurt. देखो, बात दोनों की एक ही है. 80% फैट फ्री है, मतलब 20% फैट है. लेकिन हम एक स्टेटमेंट को पॉजिटिवली ले रहे हैं, एक स्टेटमेंट को नेगेटिवली ले रहे हैं. ओके, तो ये किस चीज का एग्जांपल है? देखो, दिस इज एन एग्जांपल ऑफ अ बायस. देयर आर सर्टेन बायसेस इन डिसीजन मेकिंग, और यू कैन से सर्टेन ट्रैप्स, जिन ट्रैप्स में हम फंस जाते हैं डिसीजन लेते हुए. काफी साइकोलॉजिकल चीजें हैं वैसे ये. ओके, तो ऑप्शंस आर हिंडसाइट बायस, फ्रेमिंग बायस, एंकरिंग बायस, ओके, एस्केलेशन ऑफ कमिटमेंट और ओवर कॉन्फिडेंस बायस. ओके, तो ध्यान से पढ़ोगे आप, मतलब इसमें क्या हो रहा है, एक ही चीज को दो तरीके से, ठीक है, आपके सामने प्रेजेंट करा जा रहा है. एंड यू आर यू नो एक्सेप्टिंग वन स्टेटमेंट एंड यू आर रिजेक्टिंग अनदर स्टेटमेंट एज अ कस्टमर. ठीक है, तो ये कौन से बायस का एग्जाम्पल है? ओके, दैट यू हैव टू identify. And the correct answer of this question is option B, framing bias. ये कौन सा bias है? Framing bias. The framing bias में क्या होता है? Basically, आपके सामने चीजें उस तरीके से present करते हैं. देखो, जो marketers होते हैं, businesses होते हैं, they are very smart. They understand your psychology. वो आपकी psychology को समझते हैं. तो वो इसी तरीके से अपने product पे discount लगाते हैं, या इस तरीके से उसको market करते हैं कि आप उसको लेने के लिए you know एनकरेज हो, मोटिवेट हो. दिस इज फ्रेमिंग बायस. आफ्टर दैट क्वेश्चन फाइव, प्रोस्पेक्ट थ्योरी इज अ थ्योरी इन बिहेवियरल इकोनॉमिक्स. काफी फेमस थ्योरी है प्रोस्पेक्ट थ्योरी. इट इज अ थ्योरी इन बिहेवियरल इकोनॉमिक्स दैट अटेम्प्ट्स टू डिस्क्राइब मैथमेटिकली हाउ पीपल्स डिसीजंस आर इन्फ्लुएंस्ड बाय देयर एटीट्यूड टुवर्ड रिस्क, अनसर्टेनिटी, लॉस एंड गेन. देखो, इसमें बात होती है your attitude towards risk, uncertainty, loss and gain. So the two gentlemen who gave this theory are Daniel Kahneman and Tversky. They developed this prospect theory to account for people's decision making under risk. ठीक है, तो उन्होंने कुछ experiments करे थे जिसके through उन्होंने लोगों का behavior identify करा. ठीक है, while they are taking decisions. So as per the theory, people make decisions in two stages. उन्होंने दो स्टेज आइडेंटिफाई करे थे. ओके, यू हैव टू नेम द स्टेज अंडर विच पीपल सिंप्लीफाई कॉम्प्लेक्स सॉल्यूशंस बाय इग्नोरिंग सम इंफॉर्मेशन एंड बाय यूजिंग मेंटल शॉर्टकट्स. मतलब
आपको आइडेंटिफाई करना है उस स्टेज को, अंडर द स्टेज, इन द स्टेज अंडर विच पीपल सिंप्लीफाई कॉम्प्लेक्स सॉल्यूशंस, कॉम्प्लेक्स सिचुएशंस बाय इग्नोरिंग सम इंफॉर्मेशन एंड बाय यूजिंग मेंटल शॉर्टकट्स. एंड द ऑप्शंस आर एडिटिंग स्टेज, कॉग्निशन स्टेज, इवैल्यूएशन स्टेज, एनालिसिस स्टेज और सिंथेसिस स्टेज. दीज आर द फाइव ऑप्शंस. तो दो स्टेजेस होती हैं इसमें. द टू स्टेजेस आर एडिटिंग एंड इवैल्यूएशन. और इस क्वेश्चन में हम जिस स्टेज की बात कर रहे हैं, इन विच यू आर इग्नोरिंग सम इंफॉर्मेशन, दिस इज द एडिटिंग स्टेज. सो करेक्ट आंसर इज ऑप्शन ए. द फर्स्ट स्टेज इज एडिटिंग स्टेज एंड द सेकेंड स्टेज इज इवैल्यूएशन स्टेज. बाकी की स्टेजेस मैंने खुद क्रिएट करी है. देर आर नो सच स्टेजेस अंडर दिस थियरी. ओके, सो इफ आई टेल यू अ लिटिल बिट मोर, सो बेसिकली देर आर टू फेजेस ऑफ प्रोस्पेक्ट थ्योरी, एडिटिंग एंड इवैल्यूएशन. एडिटिंग मीन्स रेफरेंस टू हाउ पीपल टेक डिसीजन. ठीक है, मतलब जो लोग डिसीजन ले रहे हैं, हाउ दे आर यू नो करेक्टराइजिंग द ऑप्शन, हाउ बेसिकली जो फ्रेमिंग बायस की मैंने आपसे भी बात करी है, जो फ्रेमिंग इफेक्ट होता है, जो फ्रेमिंग बायस होता है, उसी की बात कर रहे हैं कि कुछ इन्फॉर्मेशन आप पॉजिटिवली लेते हो, कुछ इन्फॉर्मेशन आप स्किप कर देते हो, इग्नोर कर देते हो. ओके, देन इवैल्यूएशन फेज, एन इंडिविजुअल एग्जामिन्स ऑल द एडिटेड प्रोस्पेक्ट्स एंड चूजेस द वन विद द हाईएस्ट वैल्यू. जिसकी हाईएस्ट वैल्यू होगी ऑब्वियसली आप उसको चूज करोगे. तो दिस इज द प्रोस्पेक्ट थ्योरी. आफ्टर दैट नेक्स्ट क्वेश्चन. येल यूनिवर्सिटी सोशल साइकोलॉजिस्ट इरविंग जेनिस कॉइन्ड द टर्म ग्रुप थिंक इन 1972. ग्रुप थिंक के बारे में आपने सुना होगा, एक ये फिनोमिना होता है, ग्रुप थिंक होता है, ग्रुप शिफ्ट होता है. ओके, इन ग्रुप डिसीजन मेकिंग. देखो डिसीजन मेकिंग भी दो तरीके की है, इंडिविजुअल एंड ग्रुप. ठीक है, तो दोनों ही अपने आप में देर आर सेपरेट थियोरी, सेपरेट यू नो आर्ग्यूमेंट्स अबाउट दिस इंडिविजुअल एंड ग्रुप. और दोनों की टेक्निक्स भी अलग अलग होती हैं. जेनिस थियराइज दैट ग्रुप्स ऑफ इंटेलिजेंट पीपल समटाइम्स मेक द वर्स्ट पॉसिबल डिसीजन बेस्ड ऑन सेवरल फैक्टर्स. ओके, फॉर एग्जाम्पल द मेंबर्स ऑफ अ ग्रुप माइट ऑल हैव सिमिलर बैकग्राउंड दैट कुड इंसुलेट देम फ्रॉम द ओपिनियन ऑफ आउटसाइड ग्रुप. मतलब ग्रुप थिंक में क्या होता है कि जो ग्रुप बोल रहा है उसी के साथ आप कंफर्म करते हो, आप अपना डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू रख नहीं पाते हो या रखना नहीं चाहते हो. ओके, तो ग्रुप के साथ कंफर्म करना पड़ता है कई बार, जो कि बहुत ही हार्मफुल है फॉर एन ऑर्गेनाइजेशन. ग्रुप थिंक अराइजेस आउट ऑफ अ नेचुरल प्रेशर फॉर कंफर्मिटी, सो द प्रॉब्लम कैन बी एलिविएटेड बाय असाइनिंग वन. तो इस प्रॉब्लम को डील करने के लिए एक सोल्यूशन है, उसकी बात कर रहे हैं. सो द प्रॉब्लम कैन बी एलिविएटेड बाय असाइनिंग वन मेंबर टू एक्ट एज अ डैश. ओके, इंटेंशनली रेजिंग एवरी पॉसिबल ऑब्जेक्शन. उस पर्सन का काम क्या होगा, रेजिंग ऑब्जेक्शंस टू व्हाट द ग्रुप इज सेइंग. एंड ऑप्शंस आर डेविल्स प्रोपोनेंट, डेविल्स एडवोकेट, डेविल्स पैटर्न, डेविल्स चैंपियन और डेविल्स एक्सपोनेंट. तो उस टर्म को हम क्या बोलते हैं, उस पर्सन को क्या बोलते हैं हुज रोल इज टू रेज ऑब्जेक्शंस. जो भी लोग कह रहे हैं उसके अगेंस्ट ऑब्जेक्शंस रेज करना. ठीक है, तो आई थिंक हो सकता है आपने इस टर्म के बारे में सुना होगा, बिकॉज इट इज ऑल्सो बींग यूज इन अदर प्लेसेज. सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन बी, डेविल्स एडवोकेट. दैट पर्सन इज कॉल्ड डेविल्स एडवोकेट एंड दिस इज कनेक्टेड विद द कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रुप थिंक. ओके, ग्रुप डिसीजन मेकिंग. मूविंग ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 7. डैश अलाउज अ टीम टू क्विकली कम टू अ कंसेंसस ऑन द रिलेटिव इंपॉर्टेंस ऑफ इश्यूज, problems or solutions by accounting for individual importance rankings in a team's final priorities. So guys, ये questions को बनाने में काफी effort लगता है. Okay, so I would like कि अगर आप लोगों को पसंद आ रहे हैं questions, so do share this video, these questions with maximum other people so that they can also benefit. Because I don't think YouTube पे या कहीं पे भी आपको ऐसे questions, especially decision making for NABARD, ये कहीं प्रोवाइड करे जा रहे हैं. आई डोंट थिंक ये क्वेश्चंस कोई भी प्रोवाइड कर रहा है. तो दीज आर वेरी वेरी आई वुड से इम्पॉर्टेंट एंड यू नो स्कार्स रिसोर्स जो आपको आई थिंक यही मिल रहा है. तो डू वैल्यू इट. इट इज अ वे फॉर अ ग्रुप टू नैरो डाउन अ लिस्ट ऑफ चॉइसेस डाउन टू अ मैनेजेबल फ्यू. तो बेसिकली एक डिसीजन मेकिंग टेक्निक की बात कर रहे हैं इस क्वेश्चन में. आपको वो डिसीजन मेकिंग टेक्निक आइडेंटिफाई करनी है. क्या है टेक्निक? Allows a team to quickly come to a consensus on the relative importance of issues, problems or solutions by accounting for individual importance rankings in a team's final priorities.
इट इज अ वे फॉर अ ग्रुप टू नैरो डाउन अ लिस्ट ऑफ चॉइसेस, मतलब बहुत सारी चॉइसेस में से आप कुछ सिलेक्ट कर लेते हो. इट इज अ ग्रेट वे टू अचीव कंसेंसस ऑन एन ओपिनियन. ठीक है, कंसेंसस का मतलब आपको पता ही होगा. ठीक है, कंसेंसस ऑन एन ओपिनियन दैट इज मोस्ट फेवर्ड बाय द ग्रुप. जनरली इट फॉलोज द ब्रेनस्टॉर्मिंग, मतलब जनरली ब्रेनस्टॉर्मिंग के बाद इस टेक्निक को यूज करा जाता है. एंड ऑप्शंस आर ब्रेक इवन एनालिसिस, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस, मल्टी वोटिंग, डिसीजन मैट्रिक्स और ऑपरेशंस रिसर्च. ओके, तो आपको आइडेंटिफाई करना है कौन सी डिसीजन मेकिंग टेक्निक की बात हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं. एंड द राइट आंसर इज मल्टी वोटिंग, एंड दिस इज कनेक्टेड विद योर नॉमिनल ग्रुप टेक्निक. नॉमिनल ग्रुप टेक्निक से कनेक्शन है इसका, मल्टी वोटिंग. इसको मल्टी वोटिंग बोलते हैं. ओके, तो इफ आई टेल यू अ लिटिल बिट मोर अबाउट दिस टेक्निक, मल्टी वोटिंग इज अ टेक्निक यूज्ड टू नैरो डाउन एंड प्रायोरिटाइज अ लार्ज लिस्ट ऑफ आइडियाज. बहुत सारी लिस्ट है, उसमें से आप प्रायोरिटी सेट करोगे, विच इज मोस्ट सुटेबल, विच इज द सेकेंड बेस्ट, विच इज द थर्ड बेस्ट. ओके, मल्टी वोटिंग कैन बी हेल्पफुल इन डिटरमाइनिंग विच आइडियाज टू परसू एट द एंड ऑफ अ ब्रेनस्टॉर्मिंग. देखो, ब्रेनस्टॉर्मिंग से आपको बहुत सारे आइडियाज मिल गए, बट कौन से आइडिया को इंप्लीमेंट करना है वो डिसाइड आप करोगे मल्टी वोटिंग से. ठीक है, आई होप दिस इज वेरी वेरी क्लियर टू ऑल ऑफ अस. ठीक है, नेक्स्ट, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8. डिसीजन मेकिंग रेफर्स टू मेकिंग चॉइसेस अमंग ऑल्टरनेटिव कोर्सेज ऑफ एक्शन. ऑब्वियसली तो पता ही हमको, विच में ऑल्सो इंक्लूड इनएक्शन. ठीक है, वाइल इट कैन बी आर्ग्यूड दैट मैनेजमेंट इज डिसीजन मेकिंग, मैनेजमेंट ही डिसीजन मेकिंग है, हाफ ऑफ द डिसीजन मेड बाय द मैनेजर्स विद इन द ऑर्गेनाइजेशन फेल. लेकिन फिर भी बहुत डिसीजन फेल होते हैं. आपने बहुत सारे केसेस देखे ही होंगे अलग अलग कंपनीज के. फॉर एग्जाम्पल, नोकिया के स्मार्टफोन्स फेल हो गए थे, या कोडेक के कैमराज फेल हुए थे. ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, मोटरोला का भी एग्जाम्पल है, बहुत सारी कंपनीज के अलग अलग एग्जाम्पल है जो फेल हुए थे, जिनके डिसीजन फेल हुए थे. ठीक है, देयरफॉर इंक्रीजिंग इफेक्टिवनेस इन डिसीजन मेकिंग इज एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ओके ऑफ मैक्सिमाइजिंग योर इफेक्टिवनेस एट वर्क. तो आपके डिसीजन इफेक्टिव होने चाहिए डिसीजन मेकिंग भी. ठीक है, ओके, सम पीपल आर इनहेरेंटली ओके बेटर इन मेकिंग डिसीजंस, दे आर मोर स्टेबल, दे मेक बेटर डिसीजंस. बट अगेन, डिसीजन मेकिंग इज समथिंग यू कैन ऑल्सो लर्न. इट इज नॉट अ स्किल विच यू गेट बाय बर्थ, यू हैव टू लर्न इट. ओके, तो वॉट आर द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ प्रोग्राम डिसीजन. तो देर इज अ बेसिक क्लासिफिकेशन बिटवीन प्रोग्राम्ड एंड नॉन प्रोग्राम डिसीजन. तो आपको वर्ड के मतलब से भी समझ में आ रहा होगा प्रोग्राम्ड और नॉन प्रोग्राम. तो आपको बताना है विच आर द करेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स ऑफ अ प्रोग्राम डिसीजन. एंड द ऑप्शंस आर रूटीन एंड कॉम्प्लेक्स, लो रिस्क एंड सर्टेन. ओके, कॉम्प्लेक्स एंड रिस्की. ओके, अनसर्टेन एंड नॉन रूटीन, और रूटीन एंड नॉन कॉम्प्लेक्स. ओके, तो दीज आर द 5 ऑप्शंस इन फ्रंट ऑफ अस. सो क्विकली यू मे गिव मी द आंसर. प्रोग्राम डिसीजन होता क्या है, कब लेते हैं? बेसिकली एक डिस्टिंक्शन होता है प्रोग्राम्ड और नॉन प्रोग्राम डिसीजन के बीच में. तो प्रोग्राम डिसीजन इज बेसिकली टेकन फॉर रूटीन डिसीजंस, जो डिसीजंस आप डेली बेसिस पे ले रहे हो रूटीन, एंड दे आर नॉन कॉम्प्लेक्स, वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स नहीं होते. ठीक है, ऑन द अदर हैंड नॉन प्रोग्राम डिसीजन वो होते हैं विच आर नॉन रूटीन, जो वंस इन अ वाइल आपको लेना होता है, जो आप डेली बेसिस पे नहीं ले रहे हो. और नॉन प्रोग्राम डिसीजन आप तब भी लोगे जब कोई वो डिसीजन थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स नेचर का है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है. ओके, ये तो क्या हो गए रूटीन डिसीजंस, और यू कैन से स्ट्रक्चर्ड डिसीजंस. तो यहां पे तो आप प्रोग्राम डिसीजन मेकिंग यूज करते हो. ओके, सो ऑप्शन ई इज द करेक्ट आंसर. मूविंग ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 9. आई होप आप लोग थके नहीं होंगे. ठीक है, बिकॉज ये टॉपिक भी कवर करना इंपॉर्टेंट है, बिकॉज डिसीजन मेकिंग ऐसा टॉपिक है मुझे ऐसा लगता है मैक्सिमम स्टूडेंट्स छोड़ के चले आते हैं. देखो, ऐसा नहीं है कि मैंने जैसे आपको बताया काफी क्वेश्चंस आप अपने कॉमन सेंस से भी कर सकते हो, बट देर आर सम क्वेश्चंस, दे मे आस्क सम क्वेश्चंस फ्रॉम अ पर्टिकुलर थ्योरी. ओके, फ्रॉम अ पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट जो आपने नहीं पढ़ा होगा, तो मे बी आप आंसर ना कर पाओ. इसीलिए डिसीजन मेकिंग को पढ़ना भी इंपॉर्टेंट है. ओके, क्वेश्चन 9. व्हेन कंसिडरिंग अ डिसीजन The mind gives disproportionate weight to the first information it receives. Initial impression, estimates or data influence subsequent thoughts and judgments. देखो, ये जो lines लिखी हैं, ये I think आप लोग खुद भी समझते होगे, ऐसा होता है कि हम बोलते हैं ना first impression is last impression. तो
कोई चीज जो हमें फर्स्ट मिलती है उसका इंपैक्ट रहता है हमारे ऊपर, ठीक है ना। वाइल रिलाइंग ऑन सच मे लीड टू अ रीजनेबली एक्यूरेट एस्टिमेट ऑफ फ्यूचर नंबर्स, बट इट ऑल्सो टेंड्स टू गिव टू मच वेट टू पास्ट इवेंट्स एंड नॉट इनफ टू अदर फैक्टर्स। आप पहली इंफॉर्मेशन को ज्यादा वेटेज दोगे तो इट इज नॉट अ फेयर वे ऑफ इवेल्युएशन, इट इज अ बायस। ओके, दिस विल लीड टू पुअर फोरकास्ट एंड मिसगाइडेड डिसीजन, especially in those markets in which there are rapid changes happening, जो बहुत dynamic हैं, okay? The above description is about which of the below decision making trap. तो अगर आप कुछ initial impressions, initial information के basis पे अपना decision ले रहे हो, बाकी के factors को due importance नहीं दे रहे हो, तो this type of trap को हम क्या बोलते हैं, okay? Anchoring trap, status quo trap, sunk cost trap, framing trap और prudence trap. देखो ये ऐसे वर्ड्स नहीं है जो आपने नहीं सुने होंगे, दीज आर बेसिक इंग्लिश वर्ड्स, आई थिंक काफी लोगों ने सुने होंगे, तो अगर आपको इनके लिटरल मीनिंग भी पता है तो भी आप आंसर कर पाओगे, ठीक है। ध्यान से देखो, एक यहाँ पे एक फर्स्ट इंप्रेशन, फर्स्ट इंफॉर्मेशन के बेसिस पे आप अपना डिसीजन ले रहे हो, ठीक है। तो स्टेटस को, एंकरिंग, संक कॉस्ट, फ्रेमिंग, प्रूडेंस, इन वर्ड्स के मतलब भी आपको पता होंगे, तो इवन बाय लॉजिक, बाय कॉमन सेंस यू मे बी एबल टू आंसर दिस क्वेश्चन ऑल्सो, बट nevertheless the राइट आंसर इज एंकरिंग। एंकरिंग क्यों होता है, देखो एंकर क्या होता है, जो ships, हमारी जो ships होती हैं, तो एक एंकर के थ्रू हम उसको पानी में एंकर डाल के उनको फिक्स कर देते हैं। तो एंकर मतलब आप एक कोई एक सिंगल आइडिया है यहाँ पे, कोई आपका फर्स्ट इंफॉर्मेशन जो मिली है उसी के बेसिस पे आपके फ्यूचर डिसीजन इन्फ्लुएंस हो रहे हैं, तो दिस इज कॉल्ड एंकरिंग ट्रैप, ऑप्शन ए। नाउ वी हैव कम टू द लास्ट एंड द फाइनल क्वेश्चन फॉर टूडेज सेशन, आज का लास्ट क्वेश्चन भी देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 10। देयर इज एन आइडिया दैट लार्ज ग्रुप्स ऑफ पीपल आर कलेक्टिवली स्मार्टर देन इंडिविजुअल एक्सपर्ट्स, ओके, व्हेन इट कम्स टू प्रॉब्लम सॉल्विंग, डिसीजन मेकिंग, इनोवेटिंग एंड प्रेडिक्टिंग। तो एक ये स्कूल ऑफ थॉट है, एक आइडिया है कि ग्रुप में जो हम डिसीजन लेते हैं वो बेटर होते हैं, ओके, जो हम डिसाइड करते हैं इट इज मोर स्मार्टर, ओके। द आइडिया इज दैट the viewpoint of an individual can inherently be biased. देखो एक सिंगल बंदा डिसीजन, डेमोक्रेसी और ऑटोक्रेसी का फर्क आप समझ लो ना, डेमोक्रेसी में क्या हो रहा है एक तरीके से आप देखोगे तो ग्रुप डिसीजन मेकिंग है, और ऑटोक्रेसी में एक सिंगल पर्सन डिसीजन ले रहा है, तो वही चीज है कि ऑटोक्रेसी में द पर्सन कैन बी बायस्ड, ही कैन बी करप्ट, बट डेमोक्रेसी में इट इज अ ग्रुप डिसीजन मेकिंग। ऑल्दो यहाँ पे अगर सिंगल पर्सन डिसीजन लेता है तो उसके अपने बेनिफिट्स भी होते हैं, that decision may be a bit faster, okay, या फिर वो if that person is impartial, if that person is intelligent, then the decision will be better than the group. But again, वही मैं बता रहा हूँ, दोनों के अपने pros and cons हैं। तो in some situations you may use individual decision making, in some situations the organization may use group decision making, okay. So the individual can be biased, whereas taking the average knowledge of a crowd can eliminate that bias, okay? This was first popularized by New York writer James, whatever the name is. So, 2004 में इस idea, इस word को सबसे पहले introduce किया था in a book. उन्होंने अपनी book में introduce किया था. तो ये जो idea है, ये जो word है, इसको हम क्या बोलते हैं? Okay? Insight of masses, intelligence of mob, wisdom of crowds, acuity of masses, और sagacity of crowds. These are the five options in front of us. Insight of masses, intelligence of mob, wisdom of crowds, acuity of masses, or sagacity of crowds. So quickly, you may give me the answer. देखो थोड़ा सा आप question उतना एक direct question नहीं है बिल्कुल ही, क्योंकि theory से question पूछा हो, but again काफी popular term है ये, और बाकी थ्योरीज में भी कई बार इस वर्ड का यूज हो जाता है, तो इसलिए आई फाउंड इट अप्रोप्रिएट टू इंक्लूड दिस क्वेश्चन हियर, बिकॉज एग्जाम में कई बार बड़े वेग क्वेश्चन भी ये लोग पूछ लेते हैं, सम आउटलायर्स, दैट इज वाई वन और टू क्वेश्चन आई वुड बी टेकिंग लाइक दिस, जो कि थोड़े से आउटलायर टाइप क्वेश्चन है, बट अगेन इट इज इंपॉर्टेंट फॉर आर अंडरस्टैंडिंग ऑल्सो एंड फॉर आर फैक्चुअली ऑल्सो दे आर इंपॉर्टेंट टू लर्न, बिकॉज यू नेवर नो क्वेश्चन कहाँ से आ जाए. Okay, so the correct answer of this question is option C,
विजडम ऑफ क्राउड्स. विजडम ऑफ क्राउड्स बोलते हैं, मतलब दिस इज द टर्म गिवन बाय दिस पर्सन, दिस राइटर जेम्स. ओके, एंड द आइडिया इज दैट पीपल कलेक्टिवली टेक स्मार्टर डिसीजंस. इस तरीके से ये आइडिया गिवन है. ओके, सो ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर. विद दैट आवर सेशन इज कंक्लूडेड. तो इसी तरीके से मैं और अपने फ्यूचर सेशंस लूंगा डिसीजन मेकिंग के विद हेल्प ऑफ क्वेश्चन. तो ऐसे हम 10-10 क्वेश्चन लेके ट्राई करेंगे, जितना मैक्सिमम हम लोग कवर कर पाएंगे. ओके, बाकी जो भी मैं यहाँ पे टर्म्स यूज कर रहा हूँ ऑप्शन में, आप देख रहे होंगे, मैं सारी एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूँ ऑब्वियसली, बिकॉज बाकी जो सेशन हम लेंगे वहां पे भी हम और टर्म्स डिस्कस करते रहेंगे. बट आपको भी अपने तरफ से थोड़ा काम करना पड़ेगा. सी, इफ यू हैव एनरोल्ड इन आर कोर्स, तब तो आपको इन सभी टॉपिक्स के डॉक्यूमेंट्स मिल जाएंगे. नो प्रॉब्लम विद दैट. इसका हम आपको पीडीएफ डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कर देंगे. मतलब एक डॉक्यूमेंट हम ऑलरेडी दे चुके हैं इन द कोर्स, एंड आई विल अपलोड वन मोर डॉक्यूमेंट जो बाकी के टॉपिक्स को भी कवर कर देगा. ठीक है, तो बट इफ यू आर प्रिपेयरिंग ऑन योर ओन, अगर आपने एनरोल नहीं किया है, तो इन दैट केस आपको काफी सारे टर्म्स को सर्च करना पड़ेगा. जो भी मैंने मेंशन करे हैं सेशन में, यू मे हैव टू गूगल इट और यू मे स्टडी फ्रॉम सम बुक. अगर कोई डिसीजन मेकिंग की बुक आपके पास है, आप ऑर्डर भी कर सकते हो इफ यू फाइंड अ गुड बुक. और मैनेजमेंट की बुक्स में भी डिसीजन मेकिंग का चैप्टर होता है, तो वहां से भी आप टेक्निक्स वगैरह, ठीक है, कवर कर सकते हो. ऑन दैट नोट आई एंड द सेशन हियर. विल मीट अगेन विद अनदर सेट ऑफ क्वेश्चंस इन अ फ्यूचर सेशन. टिल देन गाइस, टेक केयर, ऑल द बेस्ट, गुड बाय, हैव अ नाइस डे.